देते चलो थोड़े से। हाँ चल सकते हो अब, देते चले करो, चलो दे दो। ये बताइए सर, आप कहाँ से? फिरोजाबाद। फिरोजाबाद से। और फिरोजाबाद में आपकी चूड़ी की शॉप है जी। हाँ, तो जिस टाइम आपकी एज कितनी है सर पापा की? 72 साल। 72 साल। तो 72 साल की उम्र में आपने हमसे ट्रीटमेंट लिया जी। थोड़े से कंडीशन आप बताएं, फिर पापा जी बताएंगे इनकी कंडीशन कैसी थी जब हमारे पास आई। कंडीशन इनकी बहुत खराब थी क्योंकि इन पर चला नहीं आ रहा था, चलने में दर्द हो रहा था इनके बैक में। जी जी। और डॉक्टर ने जो है L4 L5 S1 में नस दबी भी बताई थी इनको। ऑपरेशन का बोल रहे ऑपरेशन की बताया था डॉक्टर। अच्छा ऑपरेशन बताया था। और इनके घुटने भी बहुत खराब थे। हाँ घुटने भी हाँ, इससे भी नहीं चला जा रहा क्योंकि जब L4-5 खराब हो जाती है तो घुटने को भी खराब कर लेती है। और इन जॉइंटों में भी काफी दर्द था, इन सभी जॉइंटों में, पूरी शरीर में होगा। अच्छा आप जरा चल के दिखा देना। आप 72 साल की उम्र में, तुम्हें 65 साल का बनाना है हमें 72 साल की उम्र में। हाँ जब भी तो मुस्कुराओगे तुम बढ़िया तरीके से। देते चलो थोड़े से। हाँ चल सकते हो अब, देते चले करो, चलो और देते चलो। आ जाओ नीचे बैठ लेते, अभी नहीं बैठा जाता, अभी नहीं बैठा जाता, क्योंकि मुड़ते नहीं है अभी घुटने पूरे। बैठे वो नीचे हम बताएंगे। अच्छा ये बताइए, जैसे हमने ट्रीटमेंट दिया है, हमारा ट्रीटमेंट तो खुश है हम? नहीं, आपका ट्रीटमेंट अच्छा है और आराम है। आराम में हाँ। अच्छा आपकी उम्र के ट्रीटमेंट ले सकते हैं? वैसे हमारे पास 90 साल तक के आ गए हैं, उन्हें भी फायदा मिला है। ले सकते हैं, मैंने और भी भेजा है आपके पास। क्या पेशेंट भेज चुके हैं आप सर? क्या पेशेंट भेज चुके हैं? एक तो बाहर ही बैठे हैं, 2 और आएंगे आपके पास। अच्छा तो आप पेशेंटों को भी भेज चुके हैं। तो ये समझ लो आपकी बात जो पेशेंट आएंगे उनसे भी खराब नहीं होगी, और फिर आपसे कम ही एज के आएंगे मैं समझता हूँ। और आपकी एज के तो 2-4 ही लोग आते हैं। आप बिल्कुल ठीक होंगे, सेफ होंगे, अच्छे होंगे और चलेंगे, दौड़ेंगे, भागेंगे। अच्छा घुटनों का करते हैं आप? घुटनों का कर रहे नहीं है और क्या कर रहे हैं तुम्हारे? ये तुम्हारे घुटनों में आराम नहीं लगा? फिर एक दूसरे सज्जन है, उनका घुटनों में तकलीफ है। हाँ उन्हें भी ठीक कर देंगे हम। ठीक है, खुश रहे आप। मैंने में भाई हम फरीदाबाद जिला से आए, कस्बा हमारा जसराना पड़ता है। और मैं तो एक भी बात कहूँगा कि जो भी मेरी बात सुन रहे हो, हड्डियों के मामले में प्लस पीछे वाले दर्द के मामले में डॉक्टर साहब एक तरह से भगवान है, इसमें कतई दो राय नहीं है। मेरा बेटा साथ आया है। जी जी। और अंकल जी हम तो एक ही जिले के हैं। अच्छा आप भी फिरोजाबाद के ही हैं? जी बिल्कुल सर, समझिए। अच्छा, लेकिन वास्तव में आपके आज चौथा मेरा चक्कर है। चौथे चक्कर में वास्तव में आपने इतना बेहतरीन इलाज किया है, हम तो आस छोड़ चुके थे। ठीक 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 ठीक। देखिए मेरी बात सुनिए, ये डॉक्टर साहब हैं, हम हैं, ये समझ लो एक से एक बढ़ के हैं। और मैं क्योंकि कुछ चीजें हमारी समझ में नहीं आती हैं तो ये पकड़ करके ये ठीक कर देती हैं। आप तो मिल लिए दोनों लोग, सही बात जी है। जी जी बेहतरीन। मैं भी थोड़ा शक्ल दिखा देता हूँ। क्या ये सोचेंगे मतलब कोई और तो नहीं है? ठीक है, और उसकी चिंता न करें। ठीक है, बहुत बेहतरीन। ये बच्चा है, देखिए ये लड़का है, ये बिहार से है और इस बच्चे का नाम शाजू है। तो ये बच्चा 10 साल से सर्वाइकल था और क्या नाम है 1 साल बेड रेस्ट में मतलब चले गए, कोई काम वाम नहीं करते थे ये। और इन्होंने ये कह दिया कि क्या मैं ठीक हो सकता हूँ? जी जी, इनसे वर्ड पूछ सकते हो। बिल्कुल। आप काम कर रहे हो? हाँ काम कर खुश रहे हैं? खुश है जी। हाँ काम करते हो। कहाँ से हैं आप? मैं बिहार समस्तीपुर जिला। समस्तीपुर। वेरी गुड, वेरी वेरी गुड।